रोज़ सुबह अलार्म बजता है और सपने स्नूज में चले जाते हैं। 9 to 5 वाली जॉब ने रहना खाना पीना तो सिखा दिया, लेकिन सुकून से जीना नहीं सिखा पाई। जब भी हम अपने वर्किंग एरिया या ऑफिस वगैरह जहाँ भी हम काम करते हैं वहाँ हम खुश तो होते हैं, लेकिन मन में एक ही सवाल रहता है, बस इतना ही काफ़ी है ज़िंदगी के लिए। सैलरी तो आ जाती है टाइम से, लेकिन अपना वक्त कब मिलेगा? बॉस के सपने को, बॉस की ज़रूरतों को पूरा करते करते हमारे सपने, हमारी ज़रूरतें कहाँ रह गई हमको पता ही नहीं कुछ। फिर एक दिन हिम्मत आती है, जॉब को छोड़ने की नहीं, खुद पे हिम्मत लाने की, अपने आप को चुनने की, खुद की सुनने की, खुद को सुनने के लिए, दूसरों को नकारने के लिए। अपना खुद का काम रिस्की ज़रूर होता है, लेकिन उसमें एक जुनून होता है। जब अपने काम से थक कर हार कर भी वो सुकून मिले उस काम में, तब समझ जाना कि आप 9 to 5 वाली जॉब से बाहर आ चुके हो। तो आप कब क्विट कर रहे हो अपनी 9 to 5 वाली जॉब से? धन्यवाद।